झालावाड़ जिले के डग कस्बे में मंगलवार को बुधवारिया गेट बगीची प्रांगण में प्राचीन दीवार पर कोने में विराजित खोखली माता स्थल पर नूतन सनातन शक्ति संघ जन जागरण श्रद्धालुओं ने हनुमान चालीसा का पाठ कर धर्म का लाभ लिया। वही कस्बे के बुजुर्गों से मां के बारे में जानकारी चाहिए तो बताया कि सदियों से यहां मां की पूजा अर्चना होती आ रही है। इस स्थल को खोखली माता इसलिए कहा जाता है क्योंकि जिसको भी खांसी हो जाती है और बंद नहीं होती है तो वह यहाँ आकर खांसी ठीक होने की मन्नत करते हैं और उनकी खांसी ठीक हो जाती है। फिर वह मां को खीर पूरी का भोग लगाता है, तभी से इनको खोखली माता के नाम से जाना जाता है। शीतला सप्तमी के दिन भी महिलाएं पूजा अर्चना करती है। वीरान पड़े इस स्थान पर हनुमान चालीसा के बाद श्रद्धालुओं ने बढ़ चढ़कर राशि एकत्रित की ताकि इस स्थान की व्यवस्थित बाउंड्री वाल की जा सके। राजमंदिर में भी भाजपा के वरिष्ठ नेता रामभक्त राधेश्याम अग्रवाल की ओर से संगीतमय सुंदरकांड का आयोजन किया गया, जिसमें सैकड़ों श्रद्धालुओं ने संगीतमय सुंदरकांड भजन संध्या का लाभ लिया।